दोस्तों मैं जितेंद्र टेकफॉर्म से बोल रहा हूं। दोस्तों ये है वीवो का V9 यूथ स्मार्टफोन जो कि कुछ दिन पहले ही इंडिया की मार्केट में लॉन्च हुआ है। दोस्तों आपको याद होगा कि इन द मंथ ऑफ मार्च वीवो ने V9 फ़ोन लॉन्च किया था और ये जो V9 यूथ फ़ोन है दोस्तों ये भी सेल्फी फोकस्ड फ़ोन है, लेकिन ये थोड़ा सा लाइटर फ़ोन है कंपेयर टू V9 और इसकी प्राइस भी कम रखी गई है ताकि जो लोग वीवो V9 ना ले सकें प्राइस की वजह से तो वो वीवो V9 यूथ ले सकें। और इसमें दोस्तों तीन चीज़ों का डिफरेंस है बिटवीन वीवो V9 एंड V9 यूथ। V9 यूथ में दोस्तों इंटरनल स्टोरेज को कम किया गया है, कैमरा थोड़ा सा की स्पेसिफिकेशन को कम किया गया है और जो इसमें जो प्रोसेसर है इसमें ऑक्टा कोर का आपको दोस्तों 450 का प्रोसेसर मिलेगा कंपेयर टू 626 जो कि प्रोवाइड करवाया गया था वीवो V9 के ऊपर। बाकी दोस्तों इसके फीचर्स सेम है और अब हम बात कर लेते हैं इसके और फीचर्स की, लेकिन और फीचर्स के बारे में करने से पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इन द लेटर पार्ट ऑफ दिस वीडियो मैं इसका आपको कंपैरिजन भी करके दिखाऊंगा वीवो V9 के साथ। तो दोस्तों अब इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों ये बिल्कुल पैक बॉक्स है और जब हम इसको खोलेंगे तो देख लेते हैं कि फ़ोन इस बॉक्स में आपको क्या क्या चीज़ें मिलेंगी फ़ोन के अलावा। दोस्तों अब जब आप इस बॉक्स को खोलेंगे, ये देखिए ये मैंने बॉक्स खोल दिया है और इसके सबसे ऊपर दोस्तों आपको मिलेगा फ़ोन। ये देखिए ये गोल्ड कलर का फ़ोन है और इसके अलावा दोस्तों आपको जो इसमें मिलेगा ये ईयरफोन्स हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं ये और अभी मैं इसको यूज़ करके देखूँगा। और ये दोस्तों USB चार्जिंग केबल है और ये अडेप्टर है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आपको मिलेंगी और इसके अलावा इसमें दोस्तों जो होगा पेपर वर्क होगा। ये इसका सिलिकॉन का कवर है, अच्छी क्वालिटी का है। वीवो माना जाता है कि वो अच्छी क्वालिटी का ही बैक कवर देते हैं। और ये दोस्तों पेपर वर्क है, ये सिम इजेक्टर टूल है। बाकी इसमें आपको वारंटी कार्ड और यूसेज, ये देखिए क्विक स्टार्ट गाइड है और नीचे वारंटी कार्ड है। ये सब चीज़ें दोस्तों आपको मिलेंगी जब आप ये इसकी फ़ोन लेंगे। और अब दोस्तों इसको फ़ोन को मैं आपको दिखा देता हूँ कि फ़ोन देखने में कैसा लगता है। ये देखिए ये है दोस्तों वीवो का V9 यूथ फ़ोन। और अब दोस्तों अब नेक्स्ट पोर्शन में मैं इसके दोस्तों इसके डिज़ाइन के बारे में बात करूंगा और इसको कंपेयर करूंगा वीवो V9 के साथ। दोस्तों ये है वीवो का V9 यूथ स्मार्टफोन और जहाँ तक दोस्तों इसके डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी स्लीक मॉडल है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो इसके एजेस हैं वो कर्व्ड हैं और ये दोस्तों इसका फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसके नीचे वीवो की ब्रांडिंग है। वर्टिकल कैमरास हैं, 2 कैमरा हैं इसमें। 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का दोस्तों इसमें सेकेंडरी कैमरा है। वेयर एज इन वीवो V9 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा था और 5 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा था। बाकी दोस्तों इसके फीचर सेम है कैमरा के, वो मैं अभी आपको कैमरा के ऐप में लेकर जाऊंगा। और राइट हैंड साइड पे दोस्तों इसका पावर बटन है, वॉल्यूम लॉकर्स हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे इसका सिम स्लॉट है, इसमें आप हाइब्रिड सिम लगा सकते हैं या एक सिम प्लस एक माइक्रो SD कार्ड या 2 नैनो सिम लगा सकते हैं। नीचे दोस्तों USB चार्जिंग पोर्ट है, 3.5 mm का हेड जैक है और ये स्पीकर ग्रिल है। ऊपर बिल्कुल टॉप में इसको ब्लैंक रखा गया है। फ़ोन दोस्तों देखने में काफ़ी स्लीक फ़ोन है और आप इसको बहुत इजीली सिंगल हैंड से ऑपरेट कर सकते हैं। नॉच डिस्प्ले है और इसमें वीवो V9 में भी दोस्तों नॉच डिस्प्ले दिया गया था। ये देखिए दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड पे मेरे हाथ में दोस्तों वीवो V9 है और राइट हैंड साइड पे वीवो V9 यूथ है। तो फ़ोन दोस्तों देखने में ऑलमोस्ट सेम लगते हैं। ये थोड़ा सा वीवो V9 दोस्तों थोड़ा सा और इसको लाइट किया गया है और उसका वेट भी कम है। और दोस्तों बात करें इसके डिस्प्ले की तो 6.3 इंच का फुल HD डिस्प्ले दिया गया है इसमें, जिसकी रेजोल्यूशन है 1080 बाई 2280 पिक्सल्स। 19:19 9 एस्पेक्ट रेशियो है और इसमें आपको
कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन दी गई है। नॉच डिस्प्ले है जैसा कि मैंने आपको बताया। इसके व्यूइंग एंगल्स वगैरह वो तो बहुत बढ़िया ही हैं। और मैंने क्योंकि Vivo V9 जैसा ही डिस्प्ले है इसमें, तो मैंने Vivo V9 को डिटेल में रिव्यू भी किया है और इसमें डिस्प्ले आपको बहुत बढ़िया इसमें भी दिया गया है। और जहाँ तक बात करें दोस्तों इसके और फीचर्स की, तो जहाँ तक इसके दोस्तों स्टोरेज की बात करें, तो जो दोस्तों इसमें जो स्टोरेज दी गई है वो इसमें थोड़ी सी कम है कंपेयर टू Vivo V9। दोस्तों इसमें जो आपको दोस्तों स्टोरेज दी गई है वो दी गई है 4 GB रैम है। उसमें भी 4 GB रैम थी। इंटरनल स्टोरेज में थोड़ा सा चेंज किया गया है, इसमें 32 GB इंटरनल स्टोरेज है। और Vivo V9 में 64 GB थी, लेकिन इसको आप इंटरनल स्टोरेज को 256 GB तक एक्सटेंड कर सकते हैं वाया माइक्रो SD कार्ड। और दोस्तों ये जो फ़ोन है ये चलता है दोस्तों ऑक्टा कोर प्रोसेसर के ऊपर। इसमें 450 का दोस्तों प्रोसेसर लगा हुआ है। और जहाँ तक इसमें और बात करें दोस्तों, इसमें बाकी सभी चीज़ें प्रोवाइड करवाई गई हैं जो कि Vivo V9 में थी, जैसे कि इसमें गेम मोड है, मोटर बाइक मोड है। तो ये सब चीज़ें भी दोस्तों आपको Vivo V9 में भी थी और इसमें भी दी गई हैं। तो इसमें दोस्तों काफ़ी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं, लेकिन प्राइस का ज़रूर इसमें चेंज किया गया है। और ये देखिए अबाउट फोन में जब जाएंगे तो इसमें भी फन टच OS 4.0 है। ये एंड्रॉयड ओरियो 1.0 के ऊपर चलता है। प्रोसेसर इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ये इसके कोर्स दिखाए गए हैं। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है दोस्तों। और जहाँ तक बात करें इसके बैटरी की, तो इसमें भी 3260 mAh की बैटरी है। Vivo V9 में भी सेम बैटरी थी। और अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो इसका मेन डिफरेंस जहाँ पे आ रहा है वो है इसका कैमरा। 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है। सभी जो इसके मोड्स हैं वो वही प्रोवाइड करवाए गए हैं जो Vivo V9 में थे। अल्ट्रा HD है, स्लो मोशन, टाइम लैप्स फॉर वीडियो के लिए। और बाकी दोस्तों इसमें आपको प्रोफेशनल, पैनोरामा, फेस ब्यूटी और AR स्टिकर्स, ऑगमेंटेड रियलिटी स्टिकर्स भी हैं फ्रंट कैमरा के लिए। प्लस आप दोस्तों इसमें बहुत इजीली आप बोके इफेक्ट ले सकते हैं। आपको सिर्फ ये बटन प्रेस करना है और इससे आप लाइव फोटो का फीचर भी इसमें दिया गया है। और दोस्तों जब आप बोके इफेक्ट लेना चाहें फ्रंट कैमरा में तो आपको AR स्टिकर को प्रेस करना है और ये ऑगमेंटेड रियलिटी को प्रेस करना है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों AR स्टिकर पे जाइए और इसको आप जब डबल प्रेस करेंगे तो ये आपको डिफरेंट स्टिकर्स दिखा देगा। और जो भी आपने स्टिकर दोस्तों यूज़ करना है वो आप कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए। तो इससे दोस्तों आप अपनी सेल्फी को जो है वो आप और एनहांस कर सकते हैं और आप डिफरेंट स्टिकर यूज़ कर सकते हैं और सेल्फी को और ब्यूटीफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो इसका फीचर है कैमरे का, चाहे वो फ्रंट का कैमरा हो चाहे बैक का कैमरा हो, दोनों ही बहुत पावरफुल है। बके इफेक्ट भी है इसमें। और इन सब चीज़ों से दोस्तों ये फ़ोन बहुत ही पावरफुल फ़ोन बन जाता है। और इन सब चीज़ों को देखते हुए दोस्तों अगर आपका बजट लिमिटेड है, अगर आप V9 अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप डेफिनेटली इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं Vivo V9 यूथ को, जिसकी प्राइस है 18,990 रुपीज़, यानी कि 19,000 रुपीज़। और ये इजीली अवेलेबल है ऑफलाइन चैनल्स में। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मेरा ब्लॉग भी पढ़ सकते हैं जिसका नाम है techform.com। थैंक यू वेरी मच एंड बाय।